तो दोस्तों देखिए, आज हम लोग के यहाँ एक नया अलेक्सा आया है। देखिए, आज हम लोग इसका अनबॉक्सिंग करने जाएंगे। तो चलिए खोला जाए। ये देखिए, इसमें अलेक्सा है। इसका नाम है इको डॉट है, 4th जनरेशन। पहले अच्छा, चलिए इसको निकाल। अब इसको लगा के भी देखा जाएगा। और इसके साथ भी पता नहीं क्या मिला है। अच्छा हाँ, ये तो इसका चार्जर होता है, इससे वो चलता है। ये भी मिला है इसके साथ दोनों। और ये कुछ हूँ बेकार के कार्ड्स। हेलो, ठीक है, चलिए इसको निकालने के लिए यहाँ लगाते हैं। यहाँ पे एक चार्जर भी है, वहाँ इसको साइड रखते हैं। अब इसको लगाते हैं। पहले तो इसका रबड़ निकालना पड़ेगा, निकाल के लगा होता है। ये देखिए, उतना ठीक है। इसको ऐसे करके निकालेंगे। लग जाए, पता चले फेक माल दे दिया हो। ऑन करके देखें। ऑन हो गई, देखिए। हो रहा है ऑन। ये आया था मुझे 2199 के प्राइस में, ऑफर चल रहा था। तो देख लीजिए। तो अभी हम इससे पूछ रहे हैं, अलेक्सा तुम कैसी हो? बीट से बीट मिला के रैप करने में लगे हैं। मेरी रैपिंग सुनना चाहिए तो बस कहिए रैप करो। तो दोस्तों, अगले पार्ट में इसका बनाया जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब फ़ोन रखा जा रहा है। उससे पहले एक गाना आप लोग भी सुन लीजिए, छोटा सा। अलेक्सा प्ले डाकू सॉन्ग। डाकू फीचरिंग इन द